बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा तीसरा लेक्चर है फिजिक्स की बैनुल शोबा जाती खासियत। इसका मतलब ये है कि फिजिक्स जो है वो दूसरी जो सब्जेक्ट्स हैं या जो दूसरी फील्ड्स हैं उनमें कहाँ कहाँ इस्तेमाल हो रहा है। सबसे पहले जो इसने दिया हुआ है वो है बायोफिजिक्स। इसका मतलब ये है कि हम बायोलॉजी में लिविंग थिंग्स जो हैं इनको स्टडी करते हैं। जो जिंदा अजसाम है उसका मुतालिया बायोलॉजी है। तो जब बायोलॉजी जिंदा अजसाम जब हरकत कर रही होती हैं या उनके जो सेल्स वगैरह या इस तरह की जो चीज़ें हैं उनकी जो बनावट है वो सारी चीज़ें जो फिजिक्स के साथ रिलेट करती हैं, जब हम उनका मुतालिया करेंगे तो वो बायोफिजिक्स बन जाएगी। मुतालिया के इस मैदान में फिजिक्स के असूलों और महारतों के इस्तेमाल से कुछ बायोलॉजिकल सिस्टम्स और तरीका हायकार को बयान किया गया है। मिसालों में बायोलॉजिकल बनावटों की मैकेनिक्स, मसलन जो बॉडी के पार्ट्स हैं उनकी मोशन कैसे है, उसको सेल्स के तबई ख़ास सेल्स जो है ना उनकी प्रॉपर्टीज़ वगैरह किस तरह की हैं, बाफ्तें मतलब सेल्स मिल के जो है ना वो बाफ्तें बनती हैं उनका, और अज़ा का मुतालिया किया जाता है, बायोफिजिक्स कहलाती है। मेडिकल फिजिक्स ये दूसरी है बहुत अहम जो है वो ये शोबा है। मेडिकल फिजिक्स में हम जो है वो मेडिकल की फील्ड में जो फिजिक्स का इस्तेमाल होता है, जैसे किसी का एक्सरे करना हो तो वो एक्सरेज की स्टडी जो है वो फिजिक्स है, लेकिन उसमें हमने मेडिकल में उसको इस्तेमाल किया तो वो मेडिकल फिजिक्स बन गई। इसी तरह से दिमाग वगैरह की एमआरआई करवाई जाती है, तो वो जो मैं एमआरआई करवाएंगे उसमें भी एक्सरेज इस्तेमाल होती हैं या गामा रेज, तो वो भी फिजिक्स के रिलेटेड हैं, उसको भी मेडिकल फिजिक्स में लेंगे। और कैंसर के इलाज के लिए शुआएं जो है ना वो गामा रेज उसमें इस्तेमाल होती हैं, वो भी फिजिक्स है, तो मेडिकल फिजिक्स। अगर ये बीमारी का इलाज के लिए, यानी अगर बीमारियों की तशखीस करनी है तो उसके लिए भी, और इलाज के लिए भी जब हम फिजिक्स को इस्तेमाल करेंगे तो उसे हम मेडिकल फिजिक्स कहेंगे। ये जिस्मानी सेहत की तशखीस और इलाज मुआवजे के लिए महारतें और टेक्नोलॉजी की तरक्की के लिए फिजिक्स के असूलों का इतलाक करती है। मसालों में जिस्म के अंदरूनी हिस्सों की तस्वीर कशी के लिए, एक्सरे करने के लिए, या अल्ट्रासाउंड वगैरह, या एमआरआई और सीटी स्कैन वगैरह, और कैंसर के इलाज के लिए जो रेडिएशन थेरापी इस्तेमाल की जाती है, ये सारा कुछ जो है वो मेडिकल फिजिक्स में आ जाएगा। इसको अच्छे तरीके से समझ के अपने लफ्ज़ों में लिख देंगे, बिल्कुल ठीक माना जाएगा। फल की फिजिक्स, ठीक है, ये जो आसमान पे चीज़ें हैं, जो स्टार्स वगैरह हैं, गैलेक्सीज वगैरह हैं, इन सब का जब जो हमने उनको मोशन को स्टडी करना वो एस्ट्रोफिजिक्स बनेगी। ये फल्की अजसाम और मुज़ाहरात की तबई खसूसियात और तरीका हायकार से ताल्लुक़ रखती है। मिसाल के तौर पर कायनात को कुल्ली तौर पर समझने के लिए खला में मादे और एनर्जी के दरमियान बाहमी अमल, किताब में उसने बिल्कुल सादा-सादा पॉइंट लिखे हुए हैं, जबकि अगर हम इसकी जो है ना वो डिस्कशन में जाएँगे तो बहुत लंबी इसके अंदर जो है ना वो डिस्कशन बनती है। जियोफिज़िक्स, जियो ज़मीन है, तो ज़मीन के अंदर जो मामलात हो रहे हैं, ज़मीन के अंदर कोई लावा फट रहा हो, कोई जो है ना वो उसके अंदर ज़मीन की अपनी मैग्नेटिक फ़ील्ड होती है, उसको, या ज़मीन की ग्रेविटेशनल फ़ील्ड, इस तरह की चीज़ों को जब हमने मुताला करना है वो जियोफिज़िक्स बनेगी। ये ज़मीन की अंदरूनी साख्त, उसकी मैग्नेटिक और ग्रेविटेशनल फ़ील्ड्स, ज़लज़लों की सरगर्मियाँ और आतिशफ़शानी के मुतालिया में फ़िज़िक्स के असूलों का इतलाक़ करती है। इनमें जितनी भी चीज़ें हम पढ़ रहे हैं इनमें हमने फिज़िक्स के असूल जो है ना वो अप्लाई करने हैं। मौसमियाती के कैसे हमें पता चलता है कि अब मौसम जो है वो बदलना है, ठीक है? यानी कल जो है ना वो बारिश होने का चांस है, तो इसमें प्रेशर के चेंज जो है ना इसका ये जो चेंज होता है आम तौर पर, एक जगह पे हवा का प्रेशर कम है, एक जगह पे ज़्यादा है, तो ज़्यादा प्रेशर से कम की तरफ जो है वो हवा का बहाव शुरू हो जाएगा। ये वाली सारी चीज़ें मौसम के मुतल्लिक़ हमें बताना, इसमें फ़िज़िक्स का इत्तलाक़ जब किया जाता है तो वो मौसमियाती फ़िज़िक्स बन जाती है। इसमें माहौल के तबई अवामल, फ़ज़ाई हरकियात, आब-ओ-हवा की तब्दीली और मौसमी हालात का मुतालिया शामिल है। और छठे नंबर पे इसने दिया हुआ है हिसाबी फिजिक्स, मतलब ये कि कोई बहुत बड़े-बड़े फार्मूले वगैरह आ जाएँ, उसको हल करने के लिए फिजिक्स का जो इस्तेमाल किया जाता है इसे हिसाबी फिजिक्स कहते हैं। ये हिसाबी तकनीकों और पेचीदा तबई मसाइल को हल करने के तरीकों के इस्तेमाल के मुतल्लिक है। ये हमारा 6 पॉइंट इसने दिए हुए हैं, हमें इनको अच्छे तरीके से याद करके समझ के याद करना है। इससे हमारा एक लॉन्ग क्वेश्चन जो है ना ये वाला भी तैयार हो जाएगा। इंग्लिश मीडियम में ये हमारा टॉपिक है 9.3। ये जो टॉपिक है 9.3 ये हमने पढ़ना है। इंटरडिसिप्लिनरी नेचर ऑफ फिजिक्स, इसमें हमने फिजिक्स का दूसरी जो डिसिप्लिन्स हैं, जो सब्जेक्ट्स हैं, उनके साथ जो रिलेशन है या उनको मिला के मामलात को हल करना जो है वो उसको इंटरडिसिप्लिनरी नेचर ऑफ फिजिक्स कहते हैं।
سب سے پہلے اس نے بایو فزکس کہا ہوا ہے، جس میں ہم نے بایولوجیکل سسٹمز جو ہے نا ان کے پروسیس کو فزکس کے ساتھ یا مکینکس کے ساتھ ریلیٹ کر کے اسٹڈی کرنا بایولوجیکل فزکس کہلاتا ہے، جیسے انکلوڈ دی مکینکس آف بایولوجیکل اسٹرکچر، فزیکل پراپرٹیز آف سیلز، ٹیشوز، آرگنز، ان ساری چیزوں کو ہم نے ان کا مطالعہ کرنا بایو فزکس کہلاتا ہے۔ میڈیکل فزکس میں ہم نے فزکس کو استعمال کر کے جو میڈیکل کی فیلڈ میں فزکس کو استعمال کرنا، جیسے اٹ اپلائیز physical properties to develop techniques and technologies for health diagnosis and treatment، مطلب صحت کی کے مسائل کو ڈائگنوز کرنا، پھر ان کا علاج وغیرہ جو ہے اس میں ہم نے فزکس کو جب انوالو کرنا ہے تو وہ میڈیکل فزکس بن جائے گی۔ دی ایگزامپل انکلوڈنگ امیجنگ ٹیکنیک جیسے ایکس ریز، الٹرا ساؤنڈ، ایم آر آئی، سی ٹی اسکین وغیرہ، یا پھر جب کینسر کی ٹریٹمنٹ کرنی ہو تو ریڈیشن تھراپی جو ہوتی ہے، یہ سارا کچھ جو ہے وہ میڈیکل فزکس میں شامل ہے۔ آگے اس نے دیا ہوا ہے آسٹرو فزکس، جس میں سٹارز، گلیکسیز وغیرہ جو ہے نا ان کی موشن کو اسٹڈی کرنا ہے۔ اٹ ڈیلز ود دی فزیکل پراپرٹیز اینڈ پروسیسز آف سیلیشیل باڈیز اینڈ فینومینا، فار ایگزامپل دی انٹریکشن بٹوین دی میٹر اینڈ انرجی ان اسپیس ٹو انڈرسٹینڈ دی یونیورس ایز اے ہول، یعنی جو بڑے اجسام ہیں ان میں میٹر انرجی انٹرچینج ہوتی ہے، وہ کیسے یہ معاملات ہوتے ہیں، اس کو اسٹڈی کرنا بھی آسٹرو فزکس میں آئے گا۔ اس کے بعد جیو فزکس ہے، زمین کے اسٹرکچر کے ریلیٹڈ ہے، میگنیٹک فیلڈ اور گریویٹیشنل فیلڈ کے ریلیٹڈ ہے۔ تو جیو مطلب زمین، اٹ اپلائیز فزیکل پرنسپلز to the study of internal structure of earth, its magnetic and gravitational field، seismic activities جیسے ارتھ کویک، والکینوز، یعنی اس نے یہ کہا کہ زمین کے اندر جو زلزلے وغیرہ یا جو کہکشاں، جو آتش فشاں پڑتے ہیں، یہ سارا کچھ زمین کے اندر جو ہو رہا ہے، اور جو زمین کی میگنیٹک یا گریویٹیشنل فیلڈز وغیرہ، ان ساری چیزوں کو جیو فزکس میں پڑھتے ہیں۔ کلائمیٹ فزکس موسم کے متعلق ہے، اٹ انکلوڈز دی اسٹڈی آف فزیکل process in the environment including atmospheric dynamics، climate change and weather condition، یعنی موسم میں تبدیلی، آب و ہوا میں تبدیلی، اس طرح کی چیزیں جو ہے نا اس کا مطالعہ کلائمیٹ فزکس کہلاتا ہے۔ کمپیوٹیشنل فزکس ہے، یعنی فزکس کو استعمال کرتے ہوئے کمپلیکیٹڈ کویشچنز وغیرہ ان کو سالو کرنا جو ہے نا اس کو ہم کمپیوٹیشن فزکس کہتے ہیں۔ اٹ از اباؤٹ ٹو اسٹڈی یوز آف کمپیوٹیشنل ٹیکنیکس اینڈ میتھڈز ٹو سالو کمپلیکس فزیکل پرابلمس، یعنی جو مشکل سوالات، فزیکل پرابلمز ہیں، جو لمبے ان کی کیلکولیشنز ہوں، اس میں فزکس کو شامل کرنا کمپیوٹیشنل یا کمپیوٹیشن فزکس جو ہے وہ کہلاتا ہے۔ یہاں پہ ہمارا تیسرا کویشچن لانگ جو ہے وہ کمپلیٹ ہوا اچھے طریقے سے۔ یہ والا جو ٹاپک ہے اس کو تیار کریں، 2-3 ٹاپک اور رہتے ہیں تو یہ چیپٹر کمپلیٹ ہو جائے گا۔